तो भाई यार आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो भाई यार इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, टेलीफोन एक्सपेरिमेंट। जैसा कि आपने टेलीफोन में देखा होगा कि आप यहाँ पर उसमें बात कर सकते हैं, लेकिन गाइस यार हम इसमें सिंपल सा टेलीफोन बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास 2 पेपर कप हैं, इससे हम टेलीफोन बनाकर बताएंगे। सो गाइस तो आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। सो गाइस तो वीडियो स्टार्ट करने वाले आपसे बात करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि कोई मैं न्यू वीडियो डालूँ आपका नोटिफिकेशन आसानी से पहुँच जाए। सो गाइस अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस यार अब करते हैं हमारी वीडियो को स्टार्ट। आप बस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल बनाओ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब गाइस हम सिंपली से कुछ नहीं, यहाँ पर 2 पेपर कप का इस्तेमाल करेंगे, इसी से हमारा बनेगा टेलीफोन। और यहाँ पर कुछ इस प्रकार से धागे का इस्तेमाल करेंगे। सो गाइस यहाँ पर देख लीजिए हमारा धागा कितना लंबा हो चुका है, यहाँ से आप देख सकते हैं। इसी से हम बनाएंगे टेलीफोन। और आप सिंपली से कुछ यहाँ पर पेपर कप का इस्तेमाल करना पड़ेगा। यहाँ पर हम लगा दें पेपर कप। तो भाई यहाँ पर देख लीजिए हमने यहाँ पर होल कर लिया। अब सिंपली से कुछ नहीं, इस होल के अंदर इसको डाल देना होगा। पिछले जन्म तक नहीं निकलेगा ये। अब उस वाले में लगाते हैं, सिंपली से उसे इधर ले आओ और इसे उधर ले जाओ। जाओ चलो जाते जाओ जाते जाओ। तो गाइस तो अब हम इसे बनाते हैं, इसमें करते हैं होल। सो गाइस तो हमारा यहाँ पर देख लीजिए टेलीफोन एकदम रेडी हो चुका है, जहाँ से लेकर वहाँ तक बता दीजिए। देख सकते हैं हमारा टेलीफोन। सो गाइस हमारा टेलीफोन एकदम रेडी हो चुका है, देख सकते हैं वहाँ से लेके वहाँ तक इतना लंबा हमने टेलीफोन बनाया है। अब से सिंपली सी टेस्टिंग की बारी। कुछ बोलना आ रही है गाइस, एकदम क्लियर आवाज आ रही है। तुम सुनना एक बार, हेलो हेलो हेलो, कान के पकड़ो, कान के हेलो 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 आ रही है आवाज। गाइस इसमें आवाज़ आ रही है एकदम रियल। मैं आपको एक बार माइक में सुना के बता देता हूँ। सो गाइस यहाँ पर देख लीजिए हमारा ये माइक सॉरी टेलीफोन एकदम रेडी हो चुका है। अब आपको सिंपली से आवाज़ सुनाने की बारी आ चुकी है। बोलिए। गाइस देख सकते हैं इसमें कितनी क्लियरली आवाज़ आती है। एकदम इसको टाइट पकड़ना होता है तब जाके आती है। ये मैं आपको बता दूं, इसके धागे के कंपनी के थ्रू, इसके थ्रू आवाज़ वहाँ पर जाती है। जैसे कि मैं अगर मैं यहाँ पर इसको पकड़ लेता हूँ और आवाज़ अब बोलना, अब बोलना, क्लियरली आवाज़ आ रही है। जैसे कि देख सकते हैं गाइस यहाँ पर, तेज बोलो गाइस, यहाँ तक आवाज़ आ रही है मुझे तक, आप देख सकते हैं यहाँ पर। एक बार लाइक चैनल सब्सक्राइब कर बोल दो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कर दीजिएगा, लाइक का टारगेट रखते हैं हम। तो गाइस तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे एकदम टेलीफोन एकदम क्लियरली काम कर रहा है एकदम। अगर मैं इसमें यहाँ पर ऐसी आवाज़ करता हूँ, देख लीजिए एक बार कितनी भयंकर आवाज़ आती है इसमें। धीरे बोले एकदम, धीरे बोलने पर भी तेज आवाज़ आती है इसके अंदर, अगर आप कान लगा सुने तो गाइस देख लीजिए वहाँ से लेकर वहाँ तक कितना लंबा है। देख सकते हैं इस टेलीफोन में एकदम क्लियरली आवाज़ आती है। तो गाइस तो आज की वीडियो को बस इतना ही रखते हैं।
सो गाइस तो आई होप अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल बनाओ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय।